तो गाइस आज मैं बना रही हूँ 4 चम्मच सिर्फ घी से एकदम बढ़िया रेसिपी, जिसे देखते ही आप बनाएंगे। तो 4 चम्मच घी को आइस क्यूब में अच्छी तरह से मैश कर लिया। उसके बाद 2 कप मैदा डाला, 1 कप बेसन, और उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स किए। फिर 1 कप दूध डाले और एकदम चिल्ड पानी डाल के एक घोल तैयार कर लिए एकदम इस तरीके का। उसके बाद 1 चम्मच नींबू का रस और एकदम पतला सा घोल तैयार हो गया। और रिफाइंड घी मिक्स करके इस तरह से डाल दिए तो बन गया हमारा घेवर। तो बहुत ही टेस्टी और बढ़िया रेसिपी है, बनाना भी बहुत ही इजी है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी सावन का महीना का स्पेशल रेसिपी है, सावन के महीने में बहुत ही अच्छा लगता है घेवर। तो मैंने एकदम चीनी का चाशनी बनाया है और इंस्टेंट वाला रबड़ी। तो फुल रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड रेसिपी कैसा लगा, एंड बाय।